एक गरीब लकड़हारा जंगल में रहता था। एक दिन उसे एक बोलने वाला तोता मिलता है जो रोज सुबह सत्कर्म करो कहता था। लकड़हारा उसकी बात मानकर ईमानदारी से काम करता और धीरे धीरे अमीर बन जाता है। अब वह सोचता है कि अगर एक तोते से इतना फायदा हुआ तो दो तोतों से और ज्यादा होगा। वह एक और तोता लाता है, लेकिन वह तोता कुछ नहीं बोलता। गुस्से में लकड़हारा उसे भगा देता है। यह देखकर बोलने वाला तोता भी उड़ जाता है। अब लकड़हारा फिर गरीब हो जाता है और रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।